नमस्कार दोस्तों। हिचकी थोड़ी देर चले तब तक तो तकलीफ नहीं होती, पर अगर ये चलती ही रहे और सारे उपाय प्राणायाम करने के बाद भी अगर ये बंद ना हो तो ये बहुत कष्ट देती है। तो इसके लिए आज हम आपके लिए दो उपाय लाए हैं। पहला है कि काली मिर्च, 2 से 3 काली मिर्च और थोड़ी सी मिश्री का टुकड़ा आप अपने मुंह के अंदर रखकर इसे लगातार चूसते रहें, तो धीरे धीरे करके आपकी जो हिचकी है वो बंद हो जाएगी। और अगर आपको मुंह के अंदर थोड़ा तीखा लगने लगे तो आप मिश्री या शक्कर का थोड़ा सा चूरा और अपने मुंह में रख सकते हैं, और चाहें तो 1 या 2 घूंट पानी भी पी लें। तो इस उपाय को करने से हिचकी तुरंत गायब हो जाएगी। और दूसरा उपाय यह है कि सौंठ जो है, सौंठ की तो गांठ होती है, उसे पानी के साथ चंदन की तरह किसी पत्थर पर घिस कर 1 छोटा चम्मच भर लेप तैयार कर लें, और जिसे हिचकी चल रही हो उस रोगी को आप चटा दें। हिचकी चलना तुरंत बंद हो जाएगी। धन्यवाद।